कल ही किचन साफ़ किए तो देखो अभी देखो घान घान, कितना भी कर लो इतना ही होने वाला है। देखिए हमारी शरीके हयात ने क्या की, दाल बना दिया, दाल के अंदर नमक ही डालना भूल गए थे। ऐसे ऐसे तो कामा है। माशाल्लाह, ये है नकली गोश्त। माशाल्लाह, शुक्र अल्लाह का हाल।